सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल स्टेनो हिंदी डिक्टेशन को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल स्टेनो हिंदी डिक्टेशन। आज की टाइपिंग डिक्टेशन की स्पीड है 45 शब्द प्रति मिनट। ओके, लेट्स स्टार्ट। डिक्टेशन शुरू होगी 5 सेकंड बाद। स्टार्ट। हमारे नागरिकों के स्वास्थ्य की वर्तमान स्थिति और इसे संभालने के लिए देश कितना व्यय कर रहा है के संबंध में दो अत्यंत महत्वपूर्ण सर्वेक्षण सामने आए हैं। यह सर्वेक्षण भारत सरकार की राष्ट्रीय चिकित्सा शोध परिषद, अमेरिका के इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ मैट्रिक्स और पब्लिक हेल्थ फाउंडेशन ऑफ इंडिया द्वारा किया गया। स्वास्थ्य सेवाओं पर वर्ष 2014-15 में भारत में सरकार और नागरिकों ने स्वयं अथवा किसी अन्य स्रोत द्वारा कितना व्यय किया है, इसका आकलन नेशनल हेल्थ सिस्टम रिसोर्स सेंटर द्वारा किया गया है। भारत में वर्ष 1990 में पुरुष की औसतन जीवन प्रत्याशा जहां 58.3 वर्ष थी, वह 2016 में बढ़कर 66.9 वर्ष हो गई और महिलाओं की औसतन जीवन प्रत्याशा 59.7 वर्ष से बढ़कर 70.3 वर्ष हो गई है। वैसे जीवन प्रत्याशा बढ़ना सुखद है, किंतु क्या भारतीय लंबा जीवन स्वस्थ रहकर जी रहे हैं? तो इस प्रश्न का उत्तर नकारात्मक है। अस्वस्थ लंबे जीवन का कारण यह है कि व्यक्ति जिस प्रकार के रोग से पहले ग्रसित होते थे, उनमें परिवर्तन हो गया है। पूर्व में जहां रोग एवं मृत्यु के कारण संक्रमण, मातृत्व एवं पोषण संबंधी थे, अब उनका स्थान गैर संक्रामक रोगों जैसे मधुमेह, उच्च रक्तचाप,
हृदय और फेफड़ों के रोग एवं दुर्घटनाओं ने ले लिया है। हालांकि जीवन प्रत्याशा बढ़ जाने के बावजूद भारत का स्थान कुल 201 राष्ट्रों में 126वां है। जीवन प्रत्याशा में भारत के विभिन्न राज्यों की स्थिति अलग अलग है। स्वास्थ्य स्थिति के संदर्भ में सबसे अच्छी स्थिति केरल, तमिलनाडु, पंजाब और हिमाचल प्रदेश की है। स्वास्थ्य स्थिति को बेहतर करना तब ही संभव है जब स्वास्थ्य सेवाओं के लिए पर्याप्त मात्रा में धनराशि उपलब्ध हो। वर्तमान स्थिति यह है कि भारत में स्वास्थ्य सेवाओं में 2014-15 में 4,83,259 करोड़ रुपए व्यय हुए, जो कि सकल घरेलू उत्पाद का 3.89% रहा, यानी 3,826 रुपए प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष व्यय हुआ, जिसमें से 62% राशि नागरिकों को अपने स्वयं के स्रोत से व्यय करनी पड़ी। सरकार द्वारा कुल व्यय राशि का लगभग 30% ही खर्च किया गया और शेष लगभग 7% राशि निजी बीमा, स्वयंसेवी संगठन, औद्योगिक घरानों और विदेशी संस्थाओं द्वारा व्यय की गई। भारत के लगभग $58 प्रति व्यक्ति प्रतिवर्ष स्वास्थ्य खर्च की तुलना में श्रीलंका 93 और भूटान 89 व्यय करता है। ब्रिक्स राष्ट्रों में रूस $803, ब्राजील $1,119, चीन $274 और दक्षिण अफ्रीका $670 प्रति व्यक्ति व्यय करता है, जिसमें अधिकतर राशि सरकार ही वहन करती है। भारत के विभिन्न राज्यों में स्वास्थ्य सेवाओं के लिए व्यय होने वाली
राशि में भारी अंतर है। बिहार में प्रति व्यक्ति स्वास्थ्य व्यय 2047 रुपये है और इसमें सरकार का अंश 304 रुपये ही है। स्टॉप। दोस्तों, डिक्टेशन की प्रैक्टिस लगातार करते रहिए जिससे आप अपनी टाइपिंग स्पीड को बढ़ा सकें। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए जिससे आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी। थैंक यू सो मच। हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।